सभी सत्संगियों को राधे राधे जगत गुरु कृपालु परिषद द्वारा राधा गोविंद गीत गाए चैलेंज फोर में पुनः छः दोहे दिए गए हैं ये अत्यंत महत्वपूर्ण गुरु महिमा संबंधी दोहे हैं जिनका सार यही है कि बिना गुरु शरणागति के किसी भी जीव को किसी प्रकार परम चरम लक्ष्य प्राप्त नहीं हो सकता केवल सदगुरु की अनुकंपा से ही जीव भगवान तक पहुंच पाते हैं इसीलिए तन मन धन से गुरु सेवा करके उन्हें प्रसन्न करने का प्रयास करना चाहिए फिर शामा शाम तो अपने आप ही ऐसे गुरु भक्त के पास बिना बुलाए दौड़े चले आते हैं तो इस प्रकार हमारे कल्याण के लिए इन अत्यंत महत्वपूर्ण सिद्धांतों का बारंबार रिवीजन करवाना ही इन चैलेंजेस का एकमात्र उद्देश्य है मैं ये छः दोहे आपके समक्ष गाकर प्रस्तुत कर रही हूँ आप सभी से भी निवेदन है इन दोहों के भावार्थ को हृदयंगम करके भावपूर्वक आँख बंद करके इन दोहों को गाएं और अपना वीडियो रिकॉर्ड करके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर अवश्य पोस्ट करें हरी साथी बने का है गोविंद राधे गुरु साथी बिगरे का बिगरी बना गुरु तो है गोविंद राधे शिशु मनमल धोके विमल बनादे गुरु चरणों में गोविंद राधे सिर को ही नहीं मन को भी झुका दे गुरु जो प्रसन्न हो तो गोविन्द राधे हरि हो प्रसन्न बीनु भक्ति बता दे गुरु की कृपा कृ गोविन्द रा कोटि साधन करो हरि दे गुरु की कृपा जो हो वे, गोविंद रा जया विश्यामाश्या गलि राधा गोविंद भगवान की जय राधा गोविंद गीत की जय